पुलिस भर्ती में भी लगातार समस्याएं आती रही हैं। कुछ दिनों से लगातार पुलिस भर्ती के जो अभ्यर्थी हैं वो भी लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन आज राजधानी लखनऊ के इको गार्डन में कुछ ट्रेंड एसआई मौजूद हैं जो लगातार अपनी नियुक्ति की मांग को लेकर अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। कई बार आश्वासन मिलने के बाद भी अभी तक किसी प्रकार से उनके मामले का निस्तारण नहीं किया गया है, ना ही उनकी नियुक्ति को लेकर किसी प्रकार से कोई कार्रवाई की गई है। क्या कहेंगे, कब से धरना चल रहा है? जी, हमारा धरना कल से चल रहा है। वैसे इसके पहले भी हम कई बार भर्ती बोर्ड पे इकट्ठे हो चुके हैं, लेकिन धरने का कोई प्लान नहीं था, क्योंकि हर बार ये आश्वासन मिलता था कि कुछ दिनों में आपका काम हो जाएगा, आपका डिसीज़न आ जाएगा। लेकिन पिछले 7 महीने से बार बार यही आश्वासन मिलते मिलते जब एक लिमिट क्रॉस हो गया तो हमें फिर इस मोड़ पे आना ही पड़ा कि अब हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। अब हम धरना दे करके और अपनी नियुक्ति लेकर के ही घर वापस जाएंगे। कितने समय से आपका ये मामला है जो खिंचता चला आ रहा है? क्या दिक्कत आ रही है? कितने टोटल लोग हैं? क्या समस्या? देखिए मैडम, ये प्रताड़ना हम लोग 2-4-6 महीने से नहीं झेल रहे हैं। एक्चुअली हमारी भर्ती है 2016 की और दिसंबर 2017 में हमारा एग्ज़ाम हुआ था। 3307 पद थे दरोगा भर्ती के लिए जो 2016 में जारी की गई थी। दिसंबर 2017 में हमारा एग्ज़ाम होता है। एग्ज़ाम होने के बाद हमारी ट्रेनिंग शुरू होती है जून 2019 से। जून 2019 से लेके और जून जुलाई 2020 तक हमारी ट्रेनिंग ख़त्म होती है। उसके बाद हमें ये कह के घर भेज दिया जाता है कि आपका जो मामला है माननीय उच्चतम न्यायालय में विचाराधीन है। तो वहाँ से जब जैसे ही हियरिंग पूरी होगी, जजमेंट आएगा, तो हम आपको दोबारा दोबारा पासिंग आउट परेड के लिए बुलाएंगे। लेकिन इस दौरान ना ही सरकार की तरफ से ना ही किसी एक्चुअली हम लोगों ने जो केस में भी पैरवी की वो मोस्टली हमारी तरफ से रही। इस दौरान सरकार की तरफ से जजमेंट के लिए कोई प्रयास नहीं किया गया। जजमेंट के लिए कई बार कहा गया कि आपका जजमेंट आ जाएगा, 1 हफ्ते में आ जाएगा, महीने भर में आ जाएगा। 7 महीने से हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं सिर्फ जजमेंट के लिए। उससे पहले 1 साल से हमारी पैरवी चल रही है। लगभग 14 महीने से हम लोग घर बैठे हुए हैं। ट्रेनिंग करके हम लोग घर बैठे हुए हैं और ट्रेनिंग के दौरान हमें स्टाइपेंड मिलता था जो कि मात्र 3500 रुपये था। हमारे में से बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो किसी विभाग में पहले भी नौकरी कर रहे थे और अब वहाँ से नौकरी छोड़ के उत्तर प्रदेश में दरोगा भर्ती के लिए उन्होंने आवेदन किया और उनका ट्रेनिंग के लिए वो लोग नौकरी छोड़कर आए। अब ट्रेनिंग के बाद ना ही वो अपनी पुरानी नौकरी ज्वाइन कर सकते हैं। क्यों? अगर वो ट्रेनिंग अगर वो नौकरी ज्वाइन करते हैं तो यहाँ से एनओसी लेनी पड़ेगी, जिसके लिए कम से कम 5 लाख रुपये उन्हें विभाग को पे करने पड़ेंगे। और अब जजमेंट आने के बाद दोबारा अगर इस विभाग में आते हैं तो उन्हें यहाँ फिर पुराने डिपार्टमेंट को पैसे देने पड़ेंगे। इस कारण हमारे लिए एक 14 महीने से जो कैंडिडेट किसी पुरानी जॉब में था, अर्निंग था, परिवार को संभाल रहा था, उसके लिए इतनी ज़्यादा दिक्कतें हैं कि वो अपना जीवन व्यापन नहीं कर पा रहा है, घर वालों को नहीं चला पा रहा है। हमारे 2 कैंडिडेट थे, वरुण चौहान और एक कैंडिडेट और था। हमारे दोनों कैंडिडेट ट्रेनिंग करने के बाद, शशांक और वरुण दोनों एक्सपायर हो गए हैं। ट्रेनिंग करने के बाद दोनों एक्सपायर हो गए हैं। अब मान लीजिए अगर वो सेवा में होते तो उन्हें सेवा के लाभ मिलते, बाकी चीज़ें मिलती। अब वो एक्सपायर होने के दौरान उनके परिवार पे क्या बीत रही होगी। और हम सब के परिवार में बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके फादर मदर कोविड के दौरान, फर्स्ट वेव सेकंड वेव के दौरान एक्सपायर कर गए हैं। उनके पास इतना भी फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं था कि वो अपने परिवार का अच्छा इलाज भी करवा सकें। तो ये मानसिक प्रताड़ना हमारी 1-2 महीने से नहीं है। ये मानसिक प्रताड़ना हम जब से हमने इस भर्ती में फॉर्म भी भरा है 2016 से, तब से हम ये मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं और उसका कोई अंत नहीं हो रहा है। बस हम सरकार से हमारी यही गुजारिश है, हाथ जोड़ के हम गुजारिश कर रहे हैं। हम यहाँ पे धरना प्रदर्शन करने के लिए नहीं आए हैं। हमारा काम उपद्रव करना नहीं है। हम लोगों ने शांतिपूर्ण तरीके से अभी तक सारी मांगें अपनी रखी हैं। तो हम लोगों के बस इतनी कृपा कर दीजिए कि माननीय उच्चतम न्यायालय में जो हमारा जजमेंट रिजर्व है उसको पारित करवाने के लिए आप अपनी तरफ से एक अर्ली मेंशनिंग दाखिल कीजिए, अर्जेंसी दिखाइए कि हमारे पास पुलिस फोर्सेस की कमी है, जिस तरीके से भी आप कर सकें। क्योंकि इस देश के कानून में हम लोगों ने देखा है, सर्वोच्च न्यायालय में निर्णय 1 दिन में भी आते हैं, 2 दिन में भी आते हैं, रात रात को कोर्ट खुलती हैं। क्या ये सारे खड़े हुए दरोगा, इनके लिए कोई न्याय नहीं है? क्या हमें न्याय के लिए ऐसे ही भटकना पड़ेगा? हम 14 महीने से घर बैठे हुए हैं, 7 महीने से हम जजमेंट के लिए प्रयास कर रहे हैं। अपनी तरफ से हम वकीलों को ले जाते हैं कि हम मेंशन कर रहे हैं। हमारे पास इतना पैसा नहीं है। ये कैंडिडेट जितने भी है 40-50 हज़ार रुपये अपनी तरफ से लगा चुके हैं केस में। अब हमारे पास 14 महीने से ना कोई आय का स्रोत है और ना ही हमारे पास कोई है। तो हम सरकार से यही करते हैं कि हमारा जल्द से जल्द जजमेंट निकलवाए। क्या कहेंगी, कब तक रहना है यहाँ पे? यहाँ जब तक हम यहाँ से अब तभी हटेंगे जबकि सरकार हमारी मांग सुन लेती है और सरकार अपनी तरफ से कोशिश करती है। अगर वो कोशिश करेगी तो वो विधानसभा अपने पंचायत चुनाव के लिए वो 1 दिन में ऑर्डर ला सकती है हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से। तो हमारे लिए क्यों नहीं, हमारे लिए भी उसे कोशिश करनी पड़ेगी। ये सिर्फ कागजों में दिखा दिया कि हाँ हमने नियुक्ति दे दी है, उससे काम नहीं चलेगा। 5 साल हो गए आपकी सरकार आई थी, तब हमारी भर्ती शुरू हुई थी और आपकी सरकार के फिर से चुनाव आने वाले हैं और हमारी भर्ती पूरी नहीं हो पाई। हम अब भी जहाँ थे वहीं के वहीं हैं। अगर भर्ती पूरी नहीं हुई, 2022 के चुनाव आ गए, तो क्या चुनाव में इसका असर देखने को मिलेगा? इसमें बिल्कुल इसका चुनाव में असर देखने को मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा जी। चुनाव में हम लोग अगर भाजपा को ही हम लोगों ने वोट दिया था, लेकिन यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट्स हैं सारे लोगों ने,
अभी लेकिन अगर भाजपा हमारे साथ, हम तो सरकार मानते हैं कि सरकार हमारे साथ खड़ी है, बट हमें कुछ देखने को नहीं मिल रहा। हमने इतनी बार रिक्वेस्ट की, कल हम लोग भर्ती बोर्ड गए, GPO गए, उसके बाद भाजपा कार्यालय गए, शांतिपूर्वक धरना कर रहे थे, फिर भी हमारे लड़कों को मारा गया, वहाँ से ज़बरदस्ती वहाँ से भगा दिया गया, गाड़ी में भर कर यहाँ पे छोड़ दिया गया। यानी कि हमारी मांगों को दबाया जा रहा है, जबकि सरकार को चाहिए कि हमारी मांग को सुने और उस पर एग्जीक्यूट करने के लिए कुछ करें। अगर ऐसा नहीं करते तो फिर हम लोग सब लोग एकजुट होंगे और भी लोगों को एकजुट करेंगे। भाई हमारे पास यही एक उपचार है, तो इसका असर सीधा सीधा है कि 2022 के इलेक्शन में देखने को मिलेगा। तो जैसा कि आपने देखा, यहाँ पर ट्रेंड SI मौजूद हैं, लगातार अपनी मांग सरकार तक पहुँचा रहे हैं, लेकिन सरकार की तरफ से किसी प्रकार से कोई निस्तारण होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। जिसके बाद इन लोगों का कहना है कि चुनाव से पहले हमारी जो ये प्रक्रिया थी वो शुरू हुई थी, लेकिन अब फिर से 2022 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन अभी तक हमारे मामले का निस्तारण नहीं किया गया है। यदि हमारी मांगें जो हैं वो अगर जल्द से जल्द पूरी नहीं होती हैं, उसका सीधा साधा असर 2022 के विधानसभा चुनाव में देखने को मिल सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा पर्सन अभय के साथ मैं शिवांगी, JMD खबर, लखनऊ।